play documentary that I had actually put on the computer. So this documentary is about an activity that we did in this year with Pakistan Youth Climate Network, which is a small organization led by Sustainable Development Policy Institute, and we have president of PYCN with us, and we have a research fellow from SDPI who will be talking more about climate change and youth policy. This will not only help the environment as well as it will help the individual health. Our people is also to promote healthy lifestyles. This climate change is real and we need to think about it in real terms. Public awareness is very high, but policymakers' awareness is less. There is no plan B is a realization and a slogan too. Putting a slogan into action was the goal of the worldwide community at the COP21 at Paris. Mobilizing public behind the climate negotiation parties at Paris was done in Islamabad by over 100 young cyclists under the Go Green Ready campaign. Policymakers around the world and in Pakistan were made to realize that policies need to be changed, not the climate. The event has been placed in the framework of global civil society activism and campaigns in the run-up to the Conference of Parties COP21 in Paris in early December 2015. If we do not work against climate change, our planet will die. That is a very urgent situation, and this is why we are very, very happy that so many young people have turned out, that so many young women have turned out and have joined us today, went out on the streets on their cycles to show that cycling is a natural way of mobility and to also raise the issue of climate change. The purpose is to inculcate green values in our society. Cycling is a habit that we have to adopt, and there are many other green values and habits that we have to adopt. So this is just one event in this larger campaign of Planet B. The campaign was regarding that there is no Planet B, which means that we have to protect this planet and we also have to protect this environment. So the reason of this cycling campaign was because cycling is an environment-friendly vehicle. So we just need that we should not change the planet, we should change the policies. Iska matlab sirf aur sirf mahol ko jo hai wo na sirf khushgawar karna hai balki maishat ko tarakki dena hai. और इससे जो है वो आने वाली जो जनरेशन है उसका फ्यूचर जो है वो भी सब्ज होगा। Parliamentarians from across the ruling divide participated in the event to pledge their support. Speaking on the occasion, Professor Ehsan Iqbal of Pakistan Muslim League Nawaz said, "Pakistan is a victim of climate injustice. We are suffering because of irresponsibility of developed countries. Therefore, the developed world should assist countries like Pakistan in adapting to the changing climate." Asad Umar, Pakistan Tehreek-e-Insaf member National Assembly, said, "On its path to progress, Pakistan should not make the same mistakes that the developed countries have made. Polluting the planet we live on is a terrible blunder." Pakistan Muslim League Nawaz, Marwi Megan, member National Assembly, emphasized the need of blending traditional knowledge of communities to the policy making for sustainability. Let's not forget that the actual expertise also lies with the locals, the people who belong to the soil as such, and those who actually have gone through these climatic changes all their lives, and who can actually feel the rumbling of the soil under their feet and can predict a lot better than perhaps all the science in the world. जो काम करने की जरूरत है मेरे ख्याल में वो हमारे हैं जो consumption side है. Consumption side के ऊपर efficiencies वाला को हम नहीं we not taking them into account. As a result, हमारी carbon intensity for the size of our GDP and the composition of our source energy is higher than it needs to be. हमारी खुशकिस्मती है कि पाकिस्तान के youth के अंदर एक urge है to be agents of change in society. हमारा youth बहुत empowered है, हमारा youth बहुत knowledgeable है, तो आप लोग ambassadors बने इस अभी behavior पे, lifestyle पे, attitude पर, change पे, change के।
Earlier during the day, over 100 young cyclists dressed in green took to the streets of the capital under the Go Green Rally, projecting the slogan, "There is no Planet B." The idea of the rally was to go out into the streets and raise a loud collective voice demanding climate justice. The cyclists pedaled off to the lab from office of HPS and passed close to the parliament to finish the rally after passing the main commercial area of Islamabad. I think it's a really good initiative to let people know that we are really serious about this issue, because climate change is real and we need to think about it in real terms and not just as a overarching thing that does not affect us. It does affect us. If we adopt healthy activities, which is like cycling, and we use for our commuting cycling, this will not only help the environment as well as it will help the individual health as well as the community. Public awareness is very high, but policymakers' awareness is less. This is a very good event to encourage especially girls to come out and cycle. Do better. Along with promoting a safe, becoming a missing part in our lives. Experts urge the youth of Pakistan to raise their voice in support for the environment and demand a just climate solution from the policymakers. With cameraman Imran Ali Khan, Momi Saleem, Heinrich Kohl, Stifter, Islamabad. The good news is we will be bringing this event to KP along with Bargarh next year. So I hope you all will participate as well. So climate change is a challenge, but the response makes it positive or negative. We have a very vibrant youth network, which is Pakistan Youth Climate Network. I would request the president of Pakistan Youth Climate Network to come and share some words. Well, the good part is that I myself belong to KP, belong to South KP, and as I know how much potential we KP guys have, we youth have, and the best of part of PYCN is that our 60% of population is female, and like 40-50% population is male. So I would like that as many females are here, definitely clap for them. Or they always participate in most of the activities. Okay, why we have launched this PYC in Pakistan Youth Climate, that's the value. I was just listening word to word that was potential. We youth have potential, the 60% population in Pakistan have potential, but how to encourage that potential? For that we need two important things. One is their capacity building and the second thing is their volunteerism. So what PYCN actually doing is that we engaging all youth, those are pro-environmentalists and who want that their surrounding should be ecological. So what we actually doing is that we engaging those youth, in volunteerism, we build their capacity. And if you see this activity that happened last year, उसमें जो सबसे इम्पोर्टेंट बात थी कि हमने जो डेली बेस की एक्टिविटी है उसको हमने एक एनवायरनमेंट फ्रेंडली एक्टिविटी में कन्वर्ट किया और इसी तरह हम इस एक्टिविटी के बाद वी हैव डन लाइक मोर देन 10 एक्टिविटीज सो वी हैव मोर देन 400 मोमी ने आपको बोला कि वी आर कमिंग टू इस्लामाबाद सो वी विल लुकिंग फॉर के वी आर कमिंग टू के पी So we will be looking forward to all you guys to join us and definitely be part of this. The important khabar is that we can belong to Mata Pata Ji, potential day, the best part is that KP is a province, is the first who is going to launch the youth policy. So congratulations. Bismillahirrahmanirrahim. Climate change, I think it's a fashionable word. कि जिसको हम रोज सुनते हैं, बोलते हैं, इसकी conferences देखते हैं. मत कितने लोग हैं जो कि समझते हैं climate change क्या है? या अगर हम देखते हैं, और मैं आपसे पूछूं कि climate change को आप कैसे define करते हैं, तो आप में से कौन सबसे पहले खड़ा करेगा कि they can define climate change? 1, 2, 3, and few heads.
But every day we talk about the climate change. Climate change जो है ये कि environment की threat नहीं है सिर्फ. पहले आप इस चीज को समझें. अब ये कहते हैं कि climate change आ गई तो पुरानी environment खराब हो जाएगा. Environment तो खराब होगा. But climate change जो है कि ये हमारी ज़िंदगी के हर हिस्से को impact करेगा. कैसे करेगा? अगर heat waves आती हैं, अगर हम देखा होगा जब heat waves आई थी कराची में तो कितने लोगों की within few days death हो गई थी. जब टॉर्नेडो आया था पेशावर में, मैं दो साल पुरानी बात है कि जब आपकी साइड पे एक टॉर्नेडो आया था तो किस तरह उसने मकानों तक तोड़ा के रख दिया था. यानी कि जिनको हम कहते हैं कि हम प्रोटेक्शन में ये लेते हैं कि पक्के घर बनाते हैं जी तो ये बड़े मजबूत होते हैं, तो उसको भी उन्होंने खत्म कर दिया था. वहां भी कुछ जिंदगियों का ज़िया हुआ था. इसी तरह हम मुख्य जगहों पर देखते हैं कि क्लाइमेट चेंज और कैसे इंपैक्ट कर सकती है. क्लाइमेट चेंज हमारी सिक्योरिटी को बहुत ज्यादा इंपैक्ट करेगी. कैसे करेगी? अब देखिए जब क्लाइमेट चेंज आएगी तो हमारी फूड की जो प्रोडक्शन है वो कम हो जाएगी. जैसे कि वो इंटरनेशनल गवर्नमेंट पैनल ऑन क्लाइमेट चेंज कहता है कि 10-25% हमारी फूड प्रोडक्शन कम हो जाएगी. अगर हम अभी के अदाद शुमार देखें तो हमारी 58.8% जो पॉपुलेशन है वो फूड इनसिक्योर है, कि जिनको भूख का कुछ शिकार है, किसको पूरी गजा नहीं मिलती है. और 2030 तक जब हमारी पॉपुलेशन भी बढ़ जाएगी और हमारी प्रोडक्शन कम हो जाएगी तो कितना कम हो जाएगा? यानी कि हमारी फूड सिक्योरिटी है वो और कम हो जाएगी. जब और कम होगी तो लोग खराब पे लड़ेंगे. तो दैट विल बी न्यू डायमेंशन ऑफ फूड सिक्योरिटी. हमने 2013 में एक स्टडी की थी एसडीपीआई में और 2009 में भी वही स्टडी की थी. हमने पूरे पाकिस्तान के जो डिस्ट्रिक्ट्स हैं उनको फूड सिक्योरिटी के मैप पे रैंक किया था, कौन ज्यादा फूड इनसिक्योर है कौन कम है. तो हमने देखा कि जो फूड इनसिक्योर डिस्ट्रिक्ट थे उनमें कन्फ्लिक्ट ज्यादा था, चाहे वो बलूचिस्तान में थे, चाहे वो पंजाब में थे, चाहे वो केपीके में थे, चाहे वो फाटा में थे. क्यों कम, क्यों ज्यादा था? क्योंकि इसकी रीजन एक तो हमें ये नजर आती कि जब आपके पास खाने के लिए कुछ नहीं होता, जब आपके लिए अच्छी खुराक नहीं मिल रही होती तो यहाँ पे डिस्टर्बेंस पैदा करती है. एक चीज क्लाइमेट चेंज जो फ्यूचर की थ्रेट है कि ये हमें सिर्फ एनवायरमेंट नहीं जाएगी बल्कि हमारी इकोनॉमी को भी इम्पैक्ट करेगी. आप रोज सुनते होंगे जी कि इंटरनेशनल कम्युनिटी कहती है कि क्लीन एनर्जी रिसोर्स होना चाहिए प्रोडक्शन के लिए. प्रैक्टिकल सिचुएशन है, यूरोपियन यूनियन ने एक लॉ बना दिया है कि हम जो भी चीज को इंपोर्ट करेंगे उसका हम देखेंगे कि पर जो कि यूनिट बना है उसमें कितना एमिशन हुआ है. अगर हम कोल से भी चीज को प्रोड्यूस करेंगे या पेट्रोलियम से प्रोड्यूस करेंगे उसका जो कि एक यूनिट पे जो एमिशन है वो बहुत ज्यादा होगा एज कंपेयर टू डेवलप कंट्रीज यहां पर सोलर है, यहां पर दूसरा यहां की विंड एनर्जी है, तो हम एक्सपोर्ट कैसे करेंगे? एक चीज, मगर हमारे पास एक पोटेंशियल है जिसमें केपी के और गिलगित बल्तिस्तान बहुत ज्यादा अमीर है, जिसको हम कहते हैं हाइड्रो इलेक्ट्रिसिटी. हमने इसको कैसे यूटिलाइज करना है? ये जो है क्लाइमेट चेंज का पार्ट. अब इस पार्ट में यूथ क्यों इंपॉर्टेंट है? क्योंकि यूथ का जो मुस्तकबिल है, यूथ को जॉब चाहिए, यूथ को हर इकोनॉमिक अपॉर्चुनिटी चाहिए. यूथ ने देखना है कि उसे आज से 10 साल बाद, अगर आज वो स्टूडेंट है तो उसे 10 साल बाद कहां जाना है, उसे कौन सी जॉब चाहिए होगी, एनवायरमेंट अच्छा होना चाहिए, सब कुछ अच्छा होना चाहिए. तो यूथ का इसमें एक हिस्सा है. मगर अनफॉर्चुनेटली जो हमारा प्रॉब्लम है, हम आज ये यूथ पॉलिसी तो इधर लॉन्च हो रही है, मतलब कुछ और प्रोविंसेस में भी लॉन्च हुई है, मगर ये यूथ बस का कंसेप्ट होता है. आप इसको मैक्सिमम 30-45 ईयर्स तक आप यूज कर सकते हैं. पाकिस्तान ने ऑलरेडी 15 साल जाया कर दिए हैं. हम 2000 से सुन रहे हैं कि हमारा यूथ बल जाए, यूथ बल जाए, यूथ बल जाए. आप जिस पॉलिटिशियन को सुने, आप जिस बंदे को सुने, वो यूथ बल पे आपको बात कर रहा होगा. मगर यूथ बल को यूज करने की पॉलिसी क्या होनी चाहिए? ये पॉलिसी बन गई. अब इसको 15 साल में हमने पॉलिसी बनाई. अब नेक्स्ट अगर हम कितने साल इसको इंप्लीमेंटेशन प्लान पे लेके चलेंगे? अगर इंप्लीमेंटेशन प्लान नहीं हुआ तो आप यकीन रखें कि 20 साल बाद जिसको आज हम बेनिफिट कह रहे हैं, ये इतना बड़ा क्राइसिस होगा कि हमारी इकोनॉमी इसको बर्दाश्त नहीं कर सकेगी. क्योंकि जो 62% हम कहते हैं हमारी यूथ है कि जो जॉब मार्केट में जाने के लिए तैयार है, ये 20 या 30 साल बाद ये सारी की सारी डिपेंडेंट होगी. हम इसको कहां से खिलाएंगे?
हम जॉब कहां से देंगे इनको, हमारा सोशल सेफ्टी नेटवर्क क्या होगा, हॉस्पिटल कितने हम इनके लिए प्रोवाइड करेंगे, हम इनके लिए कितने जल्दी ओल्ड होम्स बनाएंगे। तो यूथ बल जो है कि इसको 20 साल या 25 साल रह गए हैं यूज करने के लिए। अगर आप यूज नहीं करेंगे, हम पॉलिसी लॉन्च करेंगे, तालियां बजाएंगे, घर को चले जाएंगे और बाकी फिर 20 साल बाद देखेंगे जी कि हमारे पास ये जो यूथ बल्ज है ये हमारे लिए रहमत नहीं थी, बाय से जहमत है। थैंक यू। We know that an inclusive and participatory democracy is not possible if 30% of the population is ignored. In this regard, the local government bill of Khyber Pakhtunkhwa has identified a role for youth. And to talk on this issue, we have a session which is presided by Shehbaz Asrar Khan, who is Assistant Country Representative in Pakistan of MSF Operational Center for Brussels. He's a seasoned researcher with diverse experience of managing projects on youth and humanitarian issues in Pakistan. He has prepared several background papers for provincial governments across Pakistan. He's a proud volunteer of Bargad, and he will be assisted by Saika Rani, head of the program Bargad Organization for Youth Development. Please welcome them on stage. Meanwhile, I also want to thank Momi Saleem, Yasir Dil, and Shakil Ahmed Rami. They had a highly informative session on climate change, which is a global issue and a burning challenge for the youth of today. For now, let's welcome Shehbaz Asrar Khan on stage. सेशन के अंदर बेसिकली हम लोग डिस्कस करेंगे यूथ पॉलिसी के पिलर्स को और थोड़ा सा सेशंस के ऊपर। मैं रिक्वेस्ट करूंगा कि काइंडली अगर आप पावर पॉइंट स्लाइड से हमें चला दीजिए। मोड ऑफ कम्युनिकेशन हमारा उर्दू होगा ताकि तमाम लोगों को बेहतर तौर पे समझ आ सके। मैं शुरू करूंगा इकबाल के शेर से। शराबे कोहन फिर बेला सा किया, वही जाम गर्दिश मेला सा किया, मुझे इश्क के पर लगा कर उड़ा, मेरी खाक जुगनू बना कर उड़ा, फिरत को गुलामी से आजाद कर, जवानों को पीरों का उस्ताद कर, तड़पने फड़कने की तौफीक दे, दिले मुर्तजा फौजे सिद्दीक दे, जवानों को सोजे जिगर बख्श दे, मेरा इश्क मेरी नजर बख्श दे। इकबाल ने जिस तरह से नौजवानों को आइडियलाइज किया था और नौजवानों के पाकिस्तान में क्या किरदार होना चाहिए, यूथ पॉलिसी खैबर पख्तूनख्वा उसकी और कायद के जो पहले सोच थी उसकी तर्जमान है और उसमें जो सबसे बड़ा किरदार अदा किया है वो आप लोगों ने अदा किया है, क्योंकि ये प्रोसेस बहुत ही ज्यादा पार्टिसिपेटरी था। इसमें हम लोगों ने कोशिश की कि हम लोग नौजवान, क्योंकि जब भी हम लोग नौजवानों को देखते हैं तो हमारे जहन में जो कॉन्सेप्ट पैदा होता है वो ये पैदा होता है कि यूनिवर्सिटी का पढ़ा लिखा नौजवान, लेकिन नौजवान आम तौर पे जो वर्कशॉपों में काम करते हैं, नौजवान जो कि ड्रग एडिक्ट्स हैं, नौजवान जो कि हमारी जो ट्रांसजेंडर नौजवान है, TDPs हैं, उन तमाम नौजवानों को हम लोग यकसर नजरअंदाज कर देते हैं। लेकिन इस पॉलिसी की खूबी यह है कि ये तमाम इन नौजवानों को भी बशमूल यूनिवर्सिटी के नौजवानों के मनूज़े खातिर लेके आ रही है और इसकी स्ट्रेटजीज इनके मसाइल के ऊपर तरतीब दी गई है। अगर हम लोग इस प्रोसेस को देखें कि इस प्रोसेस में क्या था, तो एक साइंटिफिक अप्रोच इसमें हम लोगों ने यूज की बरगत ऑर्गेनाइजेशन फॉर यूथ डेवलपमेंट ने, जिसके अंदर मेट्रिक्स डेवलप किया गया। नेक्स्ट स्लाइड कीजिए प्लीज, जिसमें एक पूरा मैट्रिक्स डेवलप किया गया और उसमें मुख्तलिफ मसाइल जो हैं दिए गए और तीन मेन पिलर्स थे। तीन मेन पिलर्स के अंदर जो पहला पिलर था वो इकोनॉमिक या मुआशियात का था कि कौन से मुआशी मसाइल नौजवानों को दरपेश हैं। उसमें जो सबसे बड़ा मसला नौजवानों ने बयान किया, जो कि इस रिसर्च ने कैप्चर किया, वो मसला है
अनएम्प्लॉयमेंट का और वो मसला है जॉब मार्केट की के डाइवर्स ना होने का कि खैबर पख्तूनख्वा में हम लोग नौजवानों को या जब यूनिवर्सिटी से निकलते हैं या फिर कोई हुनर सीख के निकलते हैं तो उनके पास मौके नहीं होते। दूसरा ये कि हम लोगों का जो कोई ऐसा सिस्टम नहीं कि जो कि हम लोगों को मेंटोर कर सके, हम लोगों को बता सके कि अब हम लोगों ने अपनी एजुकेशन कर ली है, अब हम लोगों ने अपना स्किल कर लिया है, तो वो कौन सी ऐसी चीजें होनी चाहिए जिसके मुताबिक हम अपने स्किल्स को और अपनी एजुकेशन को कर सकें। दूसरा जो इसके अंदर मेन पिलर है वो सोशल डेवलपमेंट का है, जिसके अंदर माशरती तौर पे नौजवानों को किस तरह से सोशली इंटीग्रेट किया जाए सोसाइटी के अंदर, सोशल कोहिजन किस तरह से पैदा की जाए। जिस तरह नौजवान जितने भी हम लोगों ने मुख्तलिफ सेशंस किए खैबर पख्तूनख्वा के अंदर 25 मुख्तलिफ डिस्ट्रिक्ट्स के अंदर, उसमें जो सबसे बड़ा कंसर्न था वो सोशल एक्सक्लूजन का था कि नौजवान ये समझते हैं कि उनको जो पॉलिसीज हैं या प्रोसेसेस हैं या फिर मुख्तलिफ एम्प्लॉयमेंट अपॉर्चुनिटीज हैं या फिर सोशल अपॉर्चुनिटीज हैं उससे एक तरफ साइड पे कर दिया गया है। और खैबर पख्तूनख्वा के जुमरे में जब ये बात हम लोग करते हैं तो ज्यादा इम्पोर्टेंट हो जाती है। एक्सट्रीमिज्म, टेररिज्म, मुख्तलिफ चीजों ने सूबे को हिट किया, तो वो मुख्तलिफ फैक्टर्स भी इस रिसर्च ने कैप्चर किए कि कौन कौन सी ऐसी चीजें थी जो के नौजवानों, तो ये तीन पिलर्स इसमें बहुत इंपॉर्टेंट हैं। और अगर आप यूथ पॉलिसी को देखिए तो दूसरी भी अगर आप स्लाइड दूसरी प्रेजेंटेशन लगाइएगा, अगर यूथ पॉलिसी की अगर डॉक्यूमेंट को देखें, मैं आप लोगों को ये रिकमेंड करेंगे हम लोग कि आप डेफिनेटली यूथ पॉलिसी के डॉक्यूमेंट को पढ़ें, क्योंकि उसके अंदर आप ही लोगों ने अपने राइट्स मुरतब किए कि ये हमारे हकूक हैं और ये हकूक हमें गवर्नमेंट ने मुहैया करने हैं। गवर्नमेंट ने अपनी जिम्मेदारियां भी रखी है कि हमारी ये जिम्मेदारियां हैं, नौजवानों के ये हकूक हैं। तो जब तक आपको पॉलिसी के अंदर मुरतब किए गए हकूक नहीं मालूम होंगे, आप बेहतर तौर पर नहीं कह सकते गवर्नमेंट को कि हमारे हकूक पॉलिसी के अंदर मौजूद है, हमें वो हकूक मिलने चाहिए। तो ये सबसे इंपॉर्टेंट चीज है कि आप खुद भी पॉलिसी को पढ़िए और जो इसके आगे कीजिएगा अगली स्लाइड। अच्छा नहीं सॉरी, इससे आगे जाएंगे नेक्स्ट स्लाइड, ये चार पांच स्लाइड में आप जा दीजिएगा। अच्छा इसमें आप ये देखिएगा पिछली स्लाइड में जाइएगा कि इसके अंदर आप लोगों ने मुख्तलिफ वैल्यूज को बताया है कि नौजवानों के मुख्तलिफ वैल्यूज क्या हैं, और फिर उसके बाद कोर प्रिंसिपल जिस तरह सोशल कोहिजन के माशरे के अंदर जो है नौजवानों को किस तरह से भरपूर किरदार अदा करना है, किस तरह से जो है वो उनको इंटीग्रेट करना है, तो ये तमाम बड़ी एक होलिस्टिक अप्रोच इस पॉलिसी ने इख्तियार की है। ये एक इंटीग्रेटेड यूथ डेवलपमेंट मॉडल है जिसके अंदर पॉलिसी ये चीज मुरतब करती है कि किस तरह से नौजवानों को बाकी सेक्टर से जोड़ा जाए और एक मुकम्मल पॉलिसी जो है वो आप लोगों के लिए इंप्लीमेंट की जाए। नेक्स्ट स्लाइड, हम जो नौजवान हैं खैबर पख्तूनख्वा के, उनको इकोनॉमिकली, सोशली, पॉलिटिकली इंपावर करना, मजबूत करना, और इसके लिए गवर्नमेंट जो इस पॉलिसी के अंदर है कि 2% यूथ डेवलपमेंट के लिए खर्च करेगी, और 2% एक बहुत बड़ा माइलस्टोन है कि अगर जिसको इम्प्लीमेंट किया जाएगा तो वो नौजवानों के काफी सारे प्रोग्राम्स के लिए इस्तेमाल हो सकेंगे। मिसाल के तौर पे जो पॉलिसी के अंदर कुछ चीदा से प्रोग्राम्स हैं उसमें एक प्रोग्राम आप जिस तरह से है कि इकोनॉमिक एम्पावरमेंट के अंदर कि पूरा जॉब मार्केट का एनालिसिस किया जाए, जॉब मार्केट को देखा जाए कि कौन कौन सी ऐसी चीजें हैं, ऐसे स्किल्स हैं जो कि नौजवानों के अंदर पैदा किए जाए, और फिर वो स्किल्स जो हैं उनकी आपको फिर महारत दी जाए ताकि आप बेहतर तौर पे जॉब मार्केट के अंदर जा सके। जॉब बैंक्स की बात है इसके अंदर कि जॉब बैंक्स के आपको एक ऐसा डेटाबेस बनाया जाए जिसके अंदर नौजवानों की मुख्तलिफ आप कौन
कौन सी सब जॉब आपको मुहैया है और आप कौन सी जॉब के लिए अप्लाई कर सकते हैं, प्लस स्किल डेवलपमेंट की बात भी यूथ पॉलिसी में मौजूद है। इसके अलावा नेक्स्ट स्लाइड कीजिए। इसके अलावा जो मेन चीजें पॉलिसी के अंदर है, उसमें एक बहुत इंपॉर्टेंट चीज जवान सेंटर या यूथ डेवलपमेंट सेंटर्स हैं कि हर डिविजनल लेवल के ऊपर, डिस्ट्रिक्ट लेवल के ऊपर और यूनियन काउंसिल लेवल के ऊपर जवान सेंटर्स बनाए जाएंगे जो कि नौजवानों को स्पोर्ट्स की एक्टिविटीज हैं, एक्सकर्शन की मुख्तलिफ एक्टिविटीज हैं, उनकी डेवलपमेंट की मुख्तलिफ एक्टिविटीज हैं, उसमें वो उनको पूरी मुआवनत फराहम करेगा। तो ये एक पूरा स्ट्रक्चर ये पॉलिसी बता रही है कि किस तरह से ये पूरा स्ट्रक्चर नौजवानों को मुआवनत फराहम कर सकता है। सेकेंडली, इसके अंदर जो बहुत इंपॉर्टेंट चीज है वो इंप्लीमेंटेशन मैकेनिज्म है। अगर आप अगली स्लाइड कीजिएगा, आप इसके अंदर देख रहे हैं कि पॉलिसी सिर्फ बना देना नहीं होती बल्कि इसके अंदर इसकी इंप्लीमेंटेशन और एवैल्यूएशन भी है। और एवैल्यूएशन के लिए अगर आप इसमें देखेंगे तो एक इंपॉर्टेंट पार्ट जो है वो यूथ कमीशन भी लिखा हुआ है कि इसके लिए पॉलिसी के बाद एक यूथ कमीशन तश्कील दिया जाएगा।